वीवो Y19 का बैटरी का जो कनेक्टर है वो कट गया था, तो इसको मैं जम्पर किया हूँ, तो इसका कनेक्शन आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ मैं ठीक से। तो यहाँ देखिए ये बैटरी कनेक्टर कट गया है बीच से। तो फिर ये माइनस और प्लस जम्पर किया, तो ये जो माइनस प्लस तो मिल जाएगा यहाँ से, ठीक है। ये माइनस है और ये वाला प्लस है, ये वाला पॉइंट है देख लीजिए, ये प्लस है और यहाँ से माइनस ले सकते हो। और ये बीच का पॉइंट मैं यहाँ से कटा था, वहीं से जोड़ा है और इसका कनेक्शन निकाल दिया हूँ, वहाँ से करने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ से कर देना। ये 2 पॉइंट दिख रहे हैं, जस्ट यही पर वाला उस पर वाला माइनस है और ये पर वाला ये बीच का पॉइंट है। उसके बाद मोबाइल ऑन करके दिखा रहा हूँ आप लोग को।